चैलेंज लेकर आई है, बट टू मच फनी। आप लोगों को देख लो ना, पेट में दर्द हो ना भाई, चैलेंज ही वापस हमें दे देना। बेटा तुमसे ना हो पाएगा। अच्छा वो चैलेंज यही बताएगी, बिकॉज़ मुझे तो नाम नहीं पता, तो भाई चैलेंज बताओ जल्दी से। उस चैलेंज का नाम है, मैं इसको एनिमल्स के दूंगी, हम एक दूसरे को एनिमल्स के नाम देंगे और हमें उसकी वॉइस निकालनी होगी, साउंड बनानी होगी ऑब्वियसली। मुश्किल है ये भी। चलो ट्राई करते हैं, हम कोशिश करते हैं हम भी यहाँ पे जानवर बन जाते हैं वीडियो में। तो मैं पहले दूंगी एलिफेंट, पहले ही मुश्किल दे देती हूँ। एलिफेंट एलिफेंट मैंने एलिफेंट सुनी है। हाँ हाँ 2 hours later. एलिफेंट की कुछ ऐसे होती है, नहीं वैसे ऐसे करके बताओ जल्दी। एलिफेंट कुछ निकालता है, उसकी इतनी बुरी वॉइस नहीं होती यार, ये मेरी बेइज्जती की है इसने। उसकी इतनी बुरी वॉइस ऐसी होती है, मैं हाथी तो नहीं, जब मैं कैसे आवाज निकाल के रही हूँ, मैं तो अपनी कैसे आवाज निकाल सकती हूँ ना। तुम चुपकी हो कि निकाल लो। मैं चुप यही आवाज। Yeah, boy. चलो नेक्स्ट योर टर्न, नेक्स्ट योर टर्न। हाँ मैंने को देना है, तुम भी निकालो। मुझे कोई हाथी दिया था ना, मैं तुम्हें घोड़ा देती हूँ। हॉर्स की आवाज निकालो। ऐसे कुछ निकाल ये दो। खौफनाक और डरावनी आवाज उसकी कैसे होती है? सच्ची में उसकी ऐसे कुछ होती है। ठीक है भाई, मान लेते हैं। नाउ योर टर्न। बताओ। ओ मैं देती हूँ, कैट की निकालो, ये इजी है। मेरी बात ठीक है, थोड़े मैनर सीख लो, एटिकेट सीख लो, तमीज सीख लो और अपना काम धंधा ढूंढो कोई। ठीक है, ये क्या है? लो पागल हो चुकी है। चलो हम बनाओ। आई लव कैट्स। अब माय बॉडी। तुम निकालो, पिजन की निकालो। एनिमल्स है वो, जानवर चलो नहीं ना, है। हमें बर्ड्स भी ले लेते हैं, कुछ नहीं होता। हाँ गुड्डा गुड ये बहुत ये तो ये भी अच्छा अच्छी थी। हाँ। अब तुम निकालो स्पैरो की। स्पैरो की। स्पैरो। अभी मैं अंडे से निकला हूँ। कैसे भी अंडे से निकला हूँ? अबे स्पैरो की निकाल। अच्छा स्पैरो की थोड़ा करीब आके सुना देती हूँ, क्योंकि बिकॉज उनकी तो बहुत ही बारीक सी आवाज होती है। उनकी होती है ऐसी होती है। उसकी थोड़ी सी वो होती है, शार्प होती है। अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। और ये है कि शार्प होती है। अरे गला ही खराब हो गया मेरा। ऐसा नहीं होती, वो तो उसकी होती है, चूजों की होती है, चूजों की होती है। चलो तुम मुझे दो। मैं तुम्हें देती हूँ, तुम निकालो पैरट्स की। बस बस बस, हमारे दो तरफ बोल पड़े, हमारी सारी वीडियो खराब कर देंगे फिर। हाँ अभी मैं आवाज दूंगी ना, मिठू बोल पड़ेगा। चलो अब तुम बताओ। अब तुम निकालो, किसकी निकालो यार? यार इतने सारे भी एनिमल्स। लायन की निकालो तुम। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। डर गए आप जो। ऐसे नहीं होता। ऐसे नहीं चीखता वो। अच्छा आई थिंक उसकी होती है ऐसी ड्रामनी आवाज होती है। मजाक नहीं हो मेरा दादा आए बड़े। नाउ तुम्हारी टर्न। कितनी पागल है, फजूल आवाज निकाल रही है जानवर को। अच्छा मैं तुमको बताऊं, मैं तुम निकाल के दिखाओ यहाँ पे उसकी आवाज, टाइगर की आवाज निकाल के दिखाओ। सारा अपने हीरो बन रही है ना, बहुत अच्छी है। चलाक कहीं की टाइगर की आवाज ही नहीं निकाल पा रही है। बताओ कि तुम टाइगर की आवाज है। टाइगर की आवाज नहीं होती, वो चीखता नहीं है। क्या ऐसा कुछ नॉर्मली अगर पागल ये क्या है? ये इसमें ना इसके लिए माइनस बनता है, इसमें इसका माइनस बनता है, सिर्फ नहीं आता। चलो टाइगर की आवाज सुनी नहीं कभी। चिड़िया घर में रहती नहीं। चलो तुम निकालो कुत्ते की। डॉग की निकालो, डॉग की। बहुत आसान है, तीन तुमसे हजार। भी सीखी है मैंने। परफेक्ट तरीके से निकाल के दिखाओ, जैसे तुम निकालो। ये क्या बदतमीजी है? हाँ बुरे से बुरी आवाज मेरे मुंह में डाली है। यार आप मुझे बताइए कितनी सुंदर आवाज है मेरी। ये लो। नाउ मेरी टर्न है। जल्दी भाई जल्दी। तुम्हारी टर्न है, तुमने मुझे क्वेश्चन देना है। हाँ मैं तुम्हें क्वेश्चन देती हूँ, तुम निकालो क्रो की। क्रो की। ऐसा होती है पता यार। चल रहा है घर में कोई Oh मेहमान my आ रहा है। God, ये सच्ची में मैंने सही निकाल ली है। हाँ तुम हर किसी जानवर की आवाज निकाल सकती हो सिवाय अपने। 150 रुपया देगा। अच्छा अच्छा भाई बस अभी ये लास्ट है, तुम मुझे दो ठीक है? नहीं लास्ट नहीं, ये होगा थर्ड लास्ट। नहीं फोर्थ लास्ट ही ना है। अच्छा इसका क्या नाम है? क्या दूं? इसको दूंगी, ये निकाले गाय की, मींस काऊ की। ओह वो बहुत आसान था। ऐसे नहीं होती यार। अच्छा ठीक है। नहीं ये निकाले जाती है। पागल। इस टाइम चैलेंज की वजह से मेरे ऐसे होती है। मेरे अंदर बहुत ही फजूल आवाज आई। मुझे लगा जब मैं लेके लेटूंगी ना, मेरी सारी आवाजें निकालूंगी। उसकी होती है। अच्छा मैं निकालती हूँ ना, मेरा चैलेंज क्यों डिस्ट्रॉय कर रही है तुम? ऐसे होती है, ये ऐसे नहीं होती है। कितनी गंदी आवाज है। ऐसे गजब है सब कुछ यार। इसने ये चैलेंज चूज किया था, अपनी खूब बेइज्जती करा रही है ये चैलेंज। दो मुझे अब। बस अब ये लास्ट है, बहुत हो गया, बहुत लास्ट लास्ट है। हो गई। मैंने इसको एक देना यार। तुम निकालो किसकी आवाज निकाल के बोलो। तुम निकालो उसकी, चूजों की। पता नहीं इंग्लिश में क्या बोलते हैं, चिक्स की। मैं वैसे इसलिए निकाल दूंगी। सही है।
गाइस मैंने बिल्कुल इसके मुताबिक का सोचा है, जो ये खुद है वो सोचा है, स्नेक, सांप, जो ये खुद है मैंने वो तुम्हें किसने सोचा बोला है। है? मैं ये चैलेंज नहीं पूरा करी, फजूल कर दिया। देखो करना तो पड़ेगा, स्नेक जो होता है वो तो आराम से निकाल लेता है। ये कितनी मेरी वो करी है, ये आखिर में जाके ना मुझसे अपना रिवेंज ले रही है। मैं भी इससे आगे जाके चैलेंज में देखना, इसे बहुत अच्छा रिवेंज लूंगी। ठीक है, अभी मैं चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए तो निकाल देती हूँ एक्शन। एक्शन भी करना है यार, तुम करके चलो, तुम एक्शन करो, मैं आवाज निकालती हूँ। वाह, निकालो तुम एक्शन तो बहुत अच्छा करने आते हैं, करो यार, तुम बहन करती रहती करो। हाँ, मैं एक्शन नहीं, मैं एक्शन वो कर, चलो आवाज ही निकाल मैं दो। वॉइस कर दूंगी, बट मैं एक्शन नहीं करूंगी। ठीक है, चलो ठीक है, चलो मैं भी कर देती हूँ। करो। यही होती है ऐसे ये देखे, मुझसे ज्यादा तो अच्छी चीज आती है। असर तो पूरी नागन यही है, सारी सांप की जड़, सारी सांप यही है गाइस, और कोई भी नहीं है। देखिए आप लोगों को यहाँ पे प्रूफ इसने दे दिया कि ये सांप है ना कि मैं सांप हूँ। मुझे तो आवाज भी नहीं करी थी, इसने सारी आवाज आवाज। सही नहीं निकाली। अच्छा ये क्या है, उसकी साइड क्यों ले रही हूँ? चलो, इफ यू लाइक माय वीडियोस, एक मिनट, इफ यू लाइक दिस, इफ यू लाइक हर इंसल्ट देन लाइक दिस वीडियो। और मुझे बताया कि हाँ तो किसी बेची तो बहुत ही अच्छी लगी होगी। चलो इसी बहाने कर दो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर एंड डोंट फॉरगेट दैट